गाइस ये बारिश हो रही है, लेकिन मैं आपको आज दिखाना चाह रहा था कि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। और आज तो वीडियो मैं कहाँ से बना सकता हूँ कि मैंने आज एक कंटेंट ज़रूर था मेरे लिए कि मैंने आज वीडियो शूट करना है, लेकिन क्या करूँ, आज सेकंड अफ्तारी है तो नो कोई एनर्जेटिक वीडियो। तो लिहाजा अभी मैं सो के उठा ही था तो इतनी बारिश है, तो मैंने कहा क्यों ना बारिश आपके साथ शेयर कर दी जाए। चले, थैंक यू। I got shit to do, yeah, I'm always on the move. If you get in my way, you'll catch a 1 and 2. Got a clear view, penthouse vision mood. To the top, I'm gon' pop, you gon' see me soon. गाइस बर्फबारी हुई आज। गाइस बर्फबारी, गाइस बर्फबारी हुई। गाइस वो देखो बाइक के ऊपर, गाइस गाइस ये देखो इतना पानी। वो समाज सेकंड डे था तो आज बर्फ और बर्फबारी होगी, ओले पड़े यार, कमाल हो गया। गाइस ये देखिए अब दोबारा से, और ये जो क्लिप बन रहा है ये अब इवनिंग टाइम का है। देखें अभी 4 बजने वाले हैं, रोज़ा अफ्तारी होने वाली है, तो इसका आप देखेंगे कितना आसमान पे किस तरह से है, बारिश हो रही है। और अभी क्या माहौल है, ये सुबह से लाहौर में बारिश हो रही है और बार बार हुई जा रही है। और आई थिंक मुझे पता चला है न्यूज़ पे कि पूरे पाकिस्तान में डिफरेंट जगह पे हो रही है। तो